तो जा रहे हैं हम अपनी बाइक की सर्विस करवाने के लिए। हमारी गाड़ी चली गई है 9186 किलोमीटर, ठीक है। ये हमारी गाड़ी चल चुकी है। ऐसे कट मार लो, आने में डाल के नहला दे। देखो मस्ती कर रही हैं। ये चानाको वाला जान बजा रहा अपने घर पे। अंकल लस्सी कितने रुपये दी है? यार आगे रोड बंद है, झुकना ही पड़ेगा। गाड़ी मोड़ो, झुकना पड़ेगा आगे से। गाड़ी मोड़ पता नहीं क्या चूती आप इनका। रोड बंद है, रोड बंद है। भाई यार मेरे मुंह पे क्यों मार रहा है अंकल मैथ करते हुए? अबे आगे तुम्हारे भाई चश्मा ले ले, चश्मा ले ले। कपल्स कहाँ है? कपल्स चलेगा पीछे। आराम हमारे शुभम भाई स्कूल से पास आउट हुए हैं। ये रहा हमारा शुभम भाई का स्कूल, पर 8वीं तक पढ़े। भाई हमारे काम करते हुए आ रहे हैं। हमारे फेमस सागर ऑटो दिखाते हैं आपको। सीधे लेते हो मसूद भाई? सागर ऑटो दिखा के लेके आओ। सागर जाएगा? सागर पे सागर यार बहुत महंगे देते हैं भाई। है शुभम? ये हमारे सागर ऑटो हैं, पर हम यहाँ पे क्या करवाएंगे तो बता। पर करवाएंगे नहीं हम। ऑयल चेंज वाली का। हाँ यार 50 किलो का भी नहीं यार, चल रहे हैं। हमारे सूरज भाई यार गाड़ी एक नंबर है भाई, पता नहीं है कैसी गाड़ी है। 3 बंदे बैठेंगे या तो पंचर हो जाएगी या तो हवा निकल जाएगी। टायर पंचर हो गया, ट्यूबलेस टायर था, ट्यूब डल गया ना, खराब हो गया है। समझ आ नहीं रहा। अभी टेस्टिंग करने जा रहे हैं बाइक की। हम टेस्टिंग करके आएंगे, देखते हैं क्या बताते हैं। भाई ने नागिन बना दिया एकदम। ये बाइक थोड़ी अच्छी सर्विस करना, ठीक है भाई? ठीक है भाई। हाँ भाई। और भाई हमारे बाइक टेस्टिंग करके आ गए हैं। भाई क्या है? बताओ भाई काम क्या दिक्कत है? नहीं गाड़ी सर्विस होगी, ठीक है? ठीक है। गाड़ी भगनी है बिल्कुल भी, ठीक है। इसका काम है तो गाड़ी ठीक है। मैं तो नहीं वाला जी क्लच की तार लगेगी ना? नहीं तार इसके क्लच प्लेट जो होती है वो लगेगी इसके अंदर पूरी। ठीक है हां आगे। अच्छा क्लच की तार लगेगी, ठीक है? आगे इंडिकेटर हो जाएंगे। डबल 8 2 इंजन में डाल 5 3 ऑटो की चाबी कहां है? अंदर है। अरे चाबी कहां? चाबी दे दो यार। हमारे भाई तो बिल हमारा बैठा है करीब 1700 रुपये का। अब गाड़ी अंदर जा रही है। Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you
ब्रेक से हमारे पूरे घिस चुके हैं। सूरज भाई ब्रेक से पूरे घिस चुके हैं। ब्रेक से पूरे घिस चुके हैं। लगा दिया ना डालने के लिए, डालने देना, क्या दिक्कत है जब रोड गया। बता रहा हूँ भाई तुम्हें, देख लो ना। ब्रेक को डालेंगे, चेंसर भी खत्म है। चेंसर खत्म? अरे चेंसर यार इतना बड़ा खर्चा यार। चेंसर का जोड़ा इन्होंने को, चेंसर नहीं जोड़ा ना। ये देखो ब्रेक से पूरे घिस चुके हैं। ये ना यहाँ पे खुरखुरा खुरखुरा सा होता है यहाँ पे, ये ना ये तो उसका अमाउंट जोड़ा था क्या? अरे यार ब्रेक से कितने का डालोगे आप? इसके ओरिजिनल है 250 रुपये और लोकल में? लोकल है 150 रुपये वो चलेंगे। अरे यार खर्चा नहीं, खर्चा बता रहे हो आप। चलो इसको बाद में देखना। चेंसर को तुमने जोड़ा, ये सब करो। खर्चा तो होगा ही, रीज़न है ना उसका, मैं बताता हूँ रीज़न क्या है। हाँ बताइए। इस गाड़ी के अंदर पार्ट जेन्युइन डलने चाहिए। ये गाड़ी हम लोग क्या है, कस्टमर इसको मशीन समझता है, ये मशीन नहीं है, ये एज अ ह्यूमन बीइंग है। ये भी सांस लेती है। जैसे हम डाइट खाएंगे हम फिट रहेंगे, वैसे जैसे इसको डाइट दोगे, जैसे इसके प्रोडक्ट डलवाओगे, वैसी ही गाड़ी चलेगी ये। हाँ सही अब आप इसकी अब जैसे चेंसर खत्म है, हाँ अब ये चलते चलते इसकी चेन उतर सकती है, टूट सकती है, एक्सीडेंटल केस हो सकता है, गाड़ी के इंजन में प्रॉब्लम आ सकती है, बहुत सारी वजह है। अब जैसे कि ये ब्रेक शू है, एक्चुअली में ये ब्रेक शू इस गाड़ी के है ही नहीं, पता है आपको? अच्छा। ना ही इस गाड़ी के ब्रेक शू हैं और ना ही ये जेन्युइन है, ये लोकल है। जेन्युइन मैं आपको दिखाता हूँ कैसे होता है। बेटा ब्रेक शू लेकर आ, ये जेन्युइन है, लो मैं दिखाता हूँ। पहली बात, हम कोई भी प्रोडक्ट लेते हैं ना किसी भी कंपनी का, चाहे वो बजाज हो कुछ हो, उसके अंदर मेंशन होता है ये हीरो है। हाँ ठीक है, पहली चीज़। दूसरी चीज़, ये जो ब्रेक शू है इसका डिज़ाइन का फ़र्क देखो, निकालिए उसको। इसका डिज़ाइन का फ़र्क देखो। ये एक्चुअल में स्पोक व्हील के ब्रेक शू हैं, ये एलॉय व्हील के ब्रेक शू हैं। इसके अंदर ये वेट दिया होता है ताकि बैलेंसिंग अच्छी हो, कंट्रोल अच्छा हो ब्रेक का। इससे कभी भी ब्रेक प्रॉपर लगेगी नहीं, पहला फॉल्ट। दूसरा, इसके टूटने के चांस होते हैं क्योंकि ये लोकल है, ये टूटेगा नहीं। अच्छा। तो चेन सेट ख़त्म हो चुका है, ब्रेक शू ख़त्म थी, ब्रेक शू डलवा लेते हैं ना। अभी ये क्लच प्लेट डल रही है हमारी हीरो की, जेन्युइन है ना ये? I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. देखो हमारी गाड़ी सर्विस होने के बाद एकदम चिकनी होके खड़ी है, एकदम ब्रांड न्यू की तरह।